दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वीवो Y93 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोले तो उसी सिम वाली जगह पर नाखून या ओपनर वगैरह को सारे यहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपका ये बैक कवर आसानी से खुल जाएगा। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका एक कवर खोले तो उसी कवर में आपका लाउड स्पीकर होता है। तो दोस्तों ये इसका लाउड स्पीकर है, लाउड स्पीकर वाला कवर। अब इसमें दूसरा नया कवर लगा ले। तो इसका जो स्पीकर है कवर के साथ ही आता है। अगर कवर के बगैर आप लगाओगे तो वो उसी तरह से काम नहीं करेगा। कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। तो बैक कवर इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।